क्या देख रहे हो? कोई कॉम ना है? हम तो सिर्फ वीडियो बनाते, तो तुम्हारे पास कोई कॉम ना है? तो हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? मैं करता हूँ आप लोग बहुत ही बढ़िया हो गया यार। गाइस वीडियो को पहले लाइक कर दो यार, क्योंकि आप वीडियो की भावना में खो जाते हो, वीडियो को लाइक करना भूल जाते हो यार, इसलिए आप वीडियो को पहले लाइक कर दो यार। हम पागल है क्या देते जैसे वीडियो बना रहे हैं, लाइक शायद तो करते नहीं हो। चलो फिर मिलते हैं वीडियो के एंड में, तब तक ले बाय बाय। ठीक करना है ठेकेदार साहब, ये सब मेरे से नहीं हो पाएगा, ये बहुत टूटा फूटा है। मुझे ना सुनने की आदत नहीं है ठेकेदार साहब। मेरा क्या कर लोगे? मैं तुझे मौत के मुंह सुना सकता हूँ। हेलो इंस्पेक्टर अभिजीत। हेलो सीआईडी, मेरा खून हो गया है। कहाँ पे? मैं अभी पहुँचा। अभी बड़े पार्क के खंडर के ऊपर रूम है। बस मैं अभी पहुँचा। अभी क्या वो सर? अरे वहाँ किसी को खून हो गया। चलो लेट्स गो। दिन पे दिन खून खराबा साला। ये देखो, इसी खंडर में बोला था उसने। हाँ चलो देखते हैं। रेडी? आराम से आना। ओह माय गॉड, रेडी? ये रहा। हाँ चलो लास्ट देखते हैं। रेडी? काफी सारा खून निकल गया इसके। यस सर। पहले मुझे का पता लगाते हैं। हाँ चलो। पार्सल एमएलए बढ़ के हाथ दूर है। रेडी? कभी सीआईडी हार मानी है? नो सर। तो चलो फिर। सर हाँ ये देखो। हाँ फ्रेडी, मुझे लगता है कि जब ऊपर से गिरा होगा ना, तो इधर को भागा होगा ये, क्योंकि इसके पैर की निशानी ऐसे आ रहे हैं। तो चलो इधर तलाश करते हैं। चलो सर। फ्रेडी जल्दी आ जा। अरे फ्रेडी कहाँ चला गया? सर मैं हूँ। ये क्या पागल बनती है? कपड़ा क्यों चेंज कर लिया? सॉरी सर, वहाँ खंडर में कपड़े पड़े थे, मैंने चेंज कर लिए। चल कोई बात नहीं, जल्दी चल, लेट्स गो। रेडी? चुपचाप में गन लिए उधर छुपो। ठीक हो ना तुम? यस सर मैं ठीक हूँ सर, मुझे को मत छोड़ना। अरे हाँ तुम फिक्र मत करो, तुम अपनी ख्याल में उसे छोड़ूंगा। बहुत भगा लिया क्या? ठीक हो? हाँ तूने मेरा काम करने से मना करा था। तू काम करने से मना कर, तू उसे मारेगा? ना सुनने की आदत नहीं है, इसीलिए मैंने उसको मार दिया। तूने मेरे काम के लिए मना करा, इसीलिए मैंने उसको हर हालत में मार दिया तो कोई बात नहीं, ज्यादा कुछ नहीं, बस मासिक सजा होगी बस। चलो। तो कैसा लगा आपको वीडियो? उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा। और हाँ गाइस, अगर वीडियो अच्छा लगा हो ना, लाइक शेयर जरूर करना यार। और अगर चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करना मत भूलना। मैं नहीं आता कुछ आपकी पिछले जैसे बकचोदी नहीं करूँगा कि नलका फेंक के मारो, क्या फेंक के मारो। मैं नहीं आता कुछ, आपकी सब्सक्राइब होना चाहिए बस यार। वीडियो बनाने में इतनी मेहनत लगती है, आप सब्सक्राइब तो कर दो यार। नहीं वीडियो बनानी बंद कर दूंगा मैं नहीं आता कुछ। सब्सक्राइब आपकी होना चाहिए बस, मैं नहीं आता कुछ। एक सब्सक्राइब करने में आपको कुछ नहीं जाता। हाँ चलो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय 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 बाय, गुड बाय।